देखिए यहाँ पर जो एक मेन दरवाज़ा पर जो जाली वाला दरवाज़ा जब जो लगाया गया है, मच्छर न जाएं और इससे सुरक्षित रहता है, हवा पानी भी जाता है। तो देखिए यहाँ पर चिक डोर जो लगाया गया है, कितना बढ़िया तरीके से सेटिंग किया गया है। बहुत से मिस्त्री लोग सेट करते हैं और जब मान लीजिए खोल के आप बंद करते हैं तो पट पट आवाज़ आता है, और ऐसे यहाँ पर कोई आवाज़ नहीं आती है। तो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि आप देखिए यहाँ पर जो खोला गया है, पूरा फुल खोला गया है और इसको बंद किया जा रहा है। और यहाँ पर देखिए तेज़ी से आ रहा है, और यहाँ पर देखिए जा कर के स्लो हो कर के बंद हो रहा है। यहाँ पर थोड़ा भी आवाज़ नहीं है। कितना बढ़िया तरीके से सेट होता है कि देखिए यहाँ पर छोड़ने पर देखिए बहुत तेज़ी से यहाँ पर जाता है, और यहाँ पर आकर के एकदम स्लो हो कर के बंद होता है। एकदम आवाज़ नहीं के बराबर होता है। तो आप भी अगर लगवाना चाहते हैं तो ऐसे से सजग रहिए और ऐसे मिस्त्री से मत काम कर